फेस्बुक पर न्यू ग्रूप कैसे क्रियेट करें? हलो दोस्तों आप सभी का स्वागत है फिर से एक न्यू वीडियो में एंड इस वीडियो के अंदर मैं आप सभी को बताने वाला हूँ तो दोस्तों चली वीडियो सुरू करते हैं तो फेस्बुक में न्यू ग्रूप क्रियेट करना बहुत ही असान है बहुत ही सिंपल तरीका है जिसके मदद से आप अपने फेस्बुक में एक नया ग्रूप क्रियेट कर सकते हैं तो Facebook में नया group create करने के लिए आपको Facebook को सबसे पहले खोल लेना है यानि open कर लेना है जैसे ही open करते हैं तो आपके सामने कुछ इस तरह का आपको interface मिलता है अब आपको यहाँ पर करना क्या है उपर में 3 line का button मिलेगा आपको इस पर click करना है 3 line के button पर आप जैसे ही click कर देते हैं तो यहाँ पर कुछ इस तरह का page मिलेगा थोड़ा सा आप नीचे scroll करेंगे तो आपको एक group का option देखने को मिलेगा यहाँ पर आपको इस group माले option पर click कर देना है group के option पर click करने के बाद कुछ इस तरह का page आता है इसके बाद आपको उपर में plus वाला icon दिखेगा आपको इस plus वाले icon पर click करना है यहाँ पर click करने के बाद आपको नीचे में 2 option दिखेगा create a post, create a group आपको create a group बाले option पर click करना है उस नाम को आपको यहाँ पर डाल देना है जैसे कि यहाँ पर मस्ति ग्रूप मैं यहाँ पर डाल देता हूँ इसके बाद आपको privacy वाले option पे click करना है यहाँ पे आपको अपने group को private रखना है या फिर public रखना है मैं public रखना चाहता हूँ simply मैं public को slack करूँगा इसके बाद आपके सामने कुछ इस तरह का पेज आता है, इसके बाद यहाँ पे आपको करना क्या है, यहाँ पर अगर आप किसी को invite करना चाते हैं, तो यहाँ पर invite कर सकते हैं, यहाँ पर share group का option दिये है, यहाँ पर click कीजिए, और आप अपने group का link copy करके share कर सकते हैं, इसके पर मस्ती लिख देता हूँ इस तरीके से यहां पर जो है मस्ती ग्रूप माइन मैंने डाल दिया इसके बद आपको next पर क्लिक करना है यहां पर बहुत कुछ डाल दीजिए जो आप डालना चाहते हैं इसके बाद आपको यहां पर जो है किसी भी फ्रेंड के पर सेयर किजेगा तो वो इस ग्रूप में एड हो जाएगा इस तरीके से आप जो है यहां पर फेस्पूप अग ग्रूप बना सकते हैं वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जोड़ से बताएगा वीडियो को लाइक करना साथ इस चैनल को टाइब करना ना भूले